नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पारस होम्योपैथी जोधपुर में। मैं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, जो आज आपसे चर्चा करूंगा ब्रोंकाइटिस के बारे में। दोस्तों, ब्रोंकाइटिस क्या है, इसको कैसे पहचान सकते हैं, यानी इसके लक्षण क्या होते हैं, इसके साथ साथ में किन कारणों की वजह से ब्रोंकाइटिस डेवलप होती है और होम्योपैथी दवाइयों द्वारा इसको कैसे ठीक किया जा सकता है, इसी के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं या चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और इसके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे जो हमारे नए वीडियोज आ रहे हैं उनकी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। चलिए दोस्तों, ब्रोंकाइटिस की चर्चा करने से पहले अपन श्वसन तंत्र की बात कर लेते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की बात कर लेते हैं। गले के बाद में जो नली स्टार्ट होती है श्वसन तंत्र का हिस्सा, उसको ट्रेकिया बोलते हैं। ट्रेकिया के बाद में जो नली दोनों फेफड़ों के अंदर जाती है उनको बोला जाता है ब्रोंकियल ट्यूब। ब्रोंकियल ट्यूब के अंदर किसी भी वजह से सूजन आने की वजह से जो स्थिति डेवलप होती है उसको बोला जाता है ब्रोंकाइटिस, या नॉर्मल लैंग्वेज में कहें कि जो है जुकाम छाती के अंदर जमना। अपन लोकल लैंग्वेज ये कहते हैं कि छाती के अंदर कफ जम गया है, उसको मेडिकल टर्म्स के अंदर ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। दोस्तों, नॉर्मली जो कंडीशन होती है, खांसी आती है, बलगम बनता है, तो आगे हम चर्चा करेंगे, इसके पूरे सिम्टम्स आपको बताएंगे क्या क्या सिम्टम्स होते हैं। उससे पहले अपन बताना चाहेंगे कि दोस्तों ये दो टाइप की होती है। एक्यूट ब्रोंकाइटिस जो एकदम से आती है चली जाती है, दूसरी होती है क्रोनिक, यानी लंबे समय तक चलती है और पुरानी हो जाती है, उसको बोला जाता है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। एक्यूट ब्रोंकाइटिस वो होती है जैसे नॉर्मल जुकाम लगती है या वायरल इन्फेक्शन होता है, उसके साथ में नाक से पानी छींके आना, उसके साथ साथ के अंदर आपको छाती के अंदर भारीपन होना, सांस लेने में थोड़ी सी तकलीफ रहना, छाती के अंदर आपको खांसी आना, बलगम बनना, ये जो कंडीशन होती है वो एक्यूट ब्रोंकाइटिस में होती है, जो 7 से लेकर 10 दिन तक रहती है और वो या ट्रीटमेंट से या अपने आप ही ठीक हो जाती है। लेकिन क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में क्या होता है दोस्तों, ये जो एपिसोड होता है ये लंबे समय तक चलता है, कंटिन्यू चलता रहता है। आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं तो भी आपको खांसी लगातार आती जाएगी, कब बनता रहता है, बार बार कब थूकते रहते हैं, बनता रहता है। ऐसी कंडीशन आपको अगर लगातार 3 महीने तक चलती है और वो 3 महीने के बाद भी आपको रिपीट हो के बार बार इसके एपिसोड आते रहते हैं, यानी ये चीज़ बार बार रिपीट हो रही है, और ये अगर कंटिन्यू 2 साल तक आपके इसी तरीके से रिपीट होते हुए कंडीशन चलती रहती है, उसको बोला जाता है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। अब दोस्तों बात करते हैं कि क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होती है और एक्यूट ब्रोंकाइटिस। एक्यूट ब्रोंकाइटिस है वो ज़्यादा ऐसी प्रॉब्लम नहीं करती है, वो इजी वे में ठीक हो जाती है, उसके बाद में किसी तरीके के लक्षण इसके अंदर नहीं पीछे छोड़ती है। लेकिन क्रोनिक ब्रोंकाइटिस तो आपको एक तरह से आगे भी परेशान करती है और इतनी खांसी आती है कि मरीज परेशान हो जाता है। और जो अपन एक सीवियर डिजीज जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की है, सीओपीडी जो बोला जाता है, उसका भी एक पार्ट होती है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, इसका एक पार्ट है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। अब अपन बात करते हैं कि ये क्रोनिक ब्रोंकाइटिस अपने अंदर है तो अपन को किसको कैसे पहचाने, यानी नॉर्मल खांसी जुकाम होती है उससे थोड़ी अलग होती है, यानी कि आपको खांसी आती है, लगातार खांसी आए जाती है, इसके साथ में आपको बलगम निकलता है। बलगम निकलना, बलगम आपका पानी जैसा भी हो सकता है, सफ़ेद हो सकता है, येलोविश हो सकता है, ग्रीन हो सकता है, इसके साथ में थोड़ा बहुत कई बार ब्लड भी मिक्स हो सकता है। इसके साथ साथ में छाती के अंदर विजिंग, यानी साँस की सांस लेता है तो आवाज़ें आना स्टार्ट हो जाती है, छाती में भारीपन लगने लग जाता है, डिस्कम्फर्ट यानी बेचैनी सी रहती है, छाती के अंदर दबाव सा महसूस करते हैं, सांस लेने में तकलीफ होने लग जाती है। कुछ जो केस होते हैं उनके अंदर हल्का हल्का बुखार जैसा महसूस होने लग जाता है, थकान महसूस करने लग जाते हैं, और खांसी इतनी लगातार चलती जाती है कि उसकी वजह से जो और दिक्कतें होती हैं, कई बार जो है पेशेंट के यूरिन की प्रॉब्लम होने लग जाती है, उसके खांसी के साथ यूरिन पास होने लग जाता है। ऐसी कॉमन सी प्रॉब्लम देखने को मिलती है दोस्तों क्रोनिक ब्रोंकाइटिस के अंदर। आपने देखा होगा डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपके डायग्नोसिस लिखते हैं कि आपको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस बहुत ही एक कॉमन सी प्रॉब्लम आज के टाइम की हो चुकी है, तो इसकी अपन बात करना चाहेंगे किन कारणों की वजह से क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होती है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस के कारण सबसे मोटा कारण है कि जो भी जुकाम के जो वायरस होते हैं जो खांसी पैदा करते हैं, वो भी आपके ब्रोंकाइटिस डेवलप करते हैं। इसका कारण सबसे मेन माना गया है वायरल। खांसी जुकाम होते हैं वायरल डिजीज की, वायरल इन्फेक्शन की वजह से ज़्यादा होते हैं, तो कई बार इन्फेक्शन की वजह से भी आपको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस डेवलप हो सकता है, या कई बार ब्रोंकाइटिस आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन लंबे समय तक रहता है उसकी वजह से भी डेवलप हो सकता है, या फिर आप स्मोकिंग ज़्यादा करते हैं, चेन स्मोकर हैं, कंटिन्यूस काफ़ी स्मोकिंग कर रहे हैं, उनसे भी डेवलप हो सकता है।
इसके साथ में अगर पोल्यूशन वाले एरिया में रहते हैं, डस्ट का पोल्यूशन है या धुएं का पोल्यूशन है, या आपके ट्रैफिक वाले ऐसे एरिया में वो जहाँ पर पोल्यूशन ज़्यादा है, या किसी फैक्ट्री के अंदर काम करते हैं जहाँ पर पोल्यूशन ज़्यादा है, इनकी वजह से भी आपको ब्रोंकाइटिस डेवलप हो जाती है, यानी सांस में दिक्कत महसूस रहने लग जाती है, कॉमन भाषा में बोलते हैं। अब अपन इसको कैसे पहचानेंगे, इसका प्रॉपर डायग्नोसिस कैसे करेंगे? इसका डायग्नोसिस जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपसे मेडिकल हिस्ट्री पूछता है, या आपको खांसी कितने टाइम से है, कैसी कैसी खांसी हो रही है, बलगम कैसा आता है, छाती में क्या महसूस करते हैं। इन सिम्टम्स के बेस पे क्लिनिकली इसको पहचान सकते हैं कि आपको ब्रोंकाइटिस है। उसके बाद में रेस्पिरेटरी एग्जामिनेशन की जाती है, स्पायरोमेट्री करते हैं, ऑक्सीजन सेचुरेशन देखा जाता है, ब्लड सेल्स काउंट करते हैं आपकी। इसके बाद एक्सरे कर सकते हैं, सीटी स्कैन करवा सकते हैं। इन चीज़ों से कंफर्म डायग्नोसिस हो जाता है कि आपको ब्रोंकाइटिस है। अब इसको कैसे अपन, अगर ब्रोंकाइटिस हो चुकी है तो अपन कैसे घरेलू केयर करें इसकी? इसमें सबसे बड़ी ध्यान रखने की बात है, इसमें आप रेस्ट करें। वायरल डिजीज़ के अंदर या वायरल का कोज जहाँ पे होता है वहाँ पर रेस्ट की अति आवश्यकता होती है। पानी आप खूब पिएं, चाहे किसी भी तरीके का वायरल इन्फेक्शन हो, पानी की डिमांड ज़्यादा, यानी कि उसकी सप्लाई ज़्यादा रहनी चाहिए बॉडी को। चाहे किसी का डेंगू वायरल हो या फ्लू वायरस हो या स्वाइन फ्लू का वायरस हो, किसी में हर इन वायरस के अंदर आपने देखा होगा कि आपको लिक्विड क्वांटिटी बढ़ाने के लिए बोलते हैं। रेस्ट करते हैं, साथ में आप हेल्थी डाइट लें। बिल्कुल आप ठंडी चीज़ें ऐसा नहीं लें, ठंडे एटमॉस्फेयर में नहीं रहें। आप स्टीम ले सकते हैं, आप गर्म में मौसम में रहें, पूरा खान पान का पूरा प्रॉपर ध्यान रखें, या आप हेल्थ जो एक्सरसाइज है लंग्स की वो करें। इनसे काफ़ी फायदा मिलेगा आपको बिना मेडिसिन के। अब चलिए बात करते हैं कि आपको ब्रोंकाइटिस हो चुकी है, आप लंबे समय तक ट्रीटमेंट ले रहे हैं, कई तरीके के ट्रीटमेंट आप यूज कर चुके हैं, एंटीबायोटिक ले चुके हैं, एंटीवायरल ले चुके हैं, ब्रोंकोडायलेटर ले चुके हैं, उसके बाद भी आपको रिलीफ नहीं मिल पा रहा, लंबे समय से आप ग्रसित है ब्रोंकाइटिस से। तो दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि होम्योपैथिक मेडिसिन, प्रॉपर तरीके से सिलेक्टेड की हुई मेडिसिन से ब्रोंकाइटिस आसानी से ठीक हो सकता है और आप जो पहले वाली नेचुरल कंडीशन की तरफ जा सकते हैं। अब क्या क्या होम्योपैथिक मेडिसिन है वो मैं चर्चा करना चाहेंगे। सबसे टॉप रेटिंग मेडिसिन के अंदर आती है दोस्तों, जहां पर एक्यूट ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम रहती है, या जो मरीज ब्रोंकाइटिस के केस से, या जो जुकाम, जो अर्ली जो साइन एंड सिम्टम्स होते हैं उसके साथ मरीज डॉक्टर के पास आता है, तो उसमें दी जाती है एकोनाइट 30। एकोनाइट 30 उन केसेस के लिए जिन लोगों का, अपन नॉर्मल लैंग्वेज में बात करते हैं कि एकदम से पसीने में गए थे, ठंडी हवा में चले गए, पसीने के अंदर ठंडी हवा में, या पसीने को एकदम से रोक दिया जाता है, या ठंडी हवा, बिल्कुल ठंडी ठंडी हवाएं लगती है, उसकी वजह से अगर आपको जुकाम होके आपको छाती में दिक्कत होने लग जाती है, सूखी खांसी आने लग जाती है, साथ साथ में आपको फीवरिश बुखार जैसी कंडीशन बनने लग जाती है, उन केसेस में बेहतर वर्क करती है एकोनाइट। दोस्तों सेकंड मेडिसिन है बेलाडोना। अगर इसकी स्टेज आप निकल चुके हैं, बुखार आपको अब आना बंद हो गया है, लेकिन आपको खांसी लगातार आ रही है, तो सेकंड स्टेज के ऊपर यूज की जाती है बेलाडोना। बेलाडोना 30 पावर की 5-5 बूंद आधा कप पानी में दिन में 3 बार ले सकते हैं। उन लोगों के लिए जिन लोगों को सूखी खांसी आती है, कंटिन्यू खांसी आती है, प्रोक्सिम्स ऐसे होते हैं, इसके एपिसोड बड़े तेज खांसी आई जाती है, बीच में सांस में दिक्कत होती है, यानी सांस लेने में भी कई बार तकलीफ होने लग जाती है, छाती में भारीपन लगने लग जाता है, छोटे से ठंडी हवा से इससे भी खांसी आ जाती है, बात करते हैं उससे भी खांसी आने लग जाती है, ऐसी खांसी के अंदर दी जाती है बेलाडोना 30। थर्ड नंबर की जो मेडिसिन आती है वो दोस्तों फॉस्फोरस। फॉस्फोरस के मरीज के अंदर ड्राई कफ आती है, बिल्कुल सफोकेटिव, बिल्कुल ऐसा लगता है कि छाती में सांस रुक जाएगा, जकड़ाहट सी महसूस होती है छाती के अंदर, खांसी ऐसी आती है, हल्का सा बोलने से, खांसने से, छींकने से दिक्कत महसूस होती है छाती के अंदर, उन केसेस के अंदर छाती में बिल्कुल जकड़ाहट सी महसूस होती है, टाइटनेस लगती है और हैवी भारीपन महसूस होने लग जाता है और पेशेंट को ठंडा खाने की इच्छा करती है। ऐसे जो मरीज होते हैं उनके अंदर फॉस्फोरस 30 पावर की 5-5 बूंद आधा कप पानी में दिन में 3 बार दी जा सकती है। दोस्तों किसी भी तरीके का कंजेशन हो, फॉस्फोरस बहुत अच्छी मेडिसिन है ब्रोंकाइटिस के लिए। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों एंटीमोनियम टार्ट। एंटीमोनियम टार्टेरिकम एक ऐसी मेडिसिन है जहां पर आपके लंग्स के अंदर बहुत सारा कफ बोलता है, आवाज़ आती है कि बहुत सारा कफ है लेकिन निकल नहीं पाता है, बड़ी मुश्किल से बड़ा जोर लगाना पड़ता है, उसके बाद भी थोड़ा सा कफ निकलता है, आवाज़ें आती है, वीजिंग, सांस की छाती से आवाज़ आती है, रेटलिंग साउंड आती है, कड़कड़ कड़कड़ बोलता रहता है कफ। उन केसेस में बेहतर वर्क करती है एंटीम टार्ट। एंटीम टार्ट की 6 CS जो पावर होती है वो बेहतर वर्क करती है अदर पोटेंसी की बजाय।
इसकी भी 5-5 बूंद आधा कप पानी में दिन में 3 बार ली जा सकती है। दोस्तों उसके बाद जो मेडिसिन आती है वो स्पोंजिया। स्पोंजिया के अंदर जो एयर पैसेज होता है, श्वसन नली जो अपनी होती है, उसमें बहुत ज़्यादा ड्राइनेस लगती है, सूखापन लगता है और एक अलग सी आवाज़ आती है खांसी की। ऐसा लगता है किसी, जैसे आप कोई कपड़ा लगा के या कोई स्पंज लगा के उसमें से खांसते हैं, शों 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 की आवाज़ आती है। ये अलग टाइप की खांसी होती है स्पोंजिया की। इसके अंदर, खांसी के अंदर अगर गर्म या कुछ चीज़ लेते हैं तो खांसी में वो राहत महसूस करते हैं। ऐसे केसेज में दी जाती है स्पोंजिया। स्पोंजिया की जो मैंने पावर यूज करती है दोस्तों, 3x पावर के अंदर बहुत बेहतर वर्क करती है स्पोंजिया ब्रोंकाइटिस के केसेस के अंदर। उसके बाद एक मेडिसिन से आप और डिस्कस करना चाहेंगे, वो है इपिकोक। इपिकोक मेडिसिन दोस्तों उन केसेस को दी जाती है, 30 पावर में अच्छा वर्क करती है जिन केसेस के साथ में खांसी आती है, बलगम बोलता है, बलगम निकलता थोड़ा है और छाती में भारीपन लगता है, खांसी बार बार आती है और खांसी आते आते आपको उल्टी हो जाती है, मरीज को खांसते खांसते वोमिट हो जाती है, इतनी तेज खांसी आती है। उन केसेज में सबसे अच्छा वर्क करती है इपिकोक। इपिकोक 3x पावर की आधा कप पानी में 10-10 बूंद दिन में 3 बार दी जा सकती है। ये जो मेडिसिन मैंने आपको बताई है ये कॉमनली यूज की जाती है। इसके अलावा बहुत सारी मेडिसिन आती हैं जो ब्रोंकाइटिस के केसेस में बेहतर वर्क करती है, जो अकॉर्डिंग टू सिम्टम सिमिलरिटी या अकॉर्डिंग पेशेंट के सिम्टम्स के हिसाब से चूज की जाती है। तो दोस्तों कभी भी अपने आप ट्रीटमेंट करने की कोशिश नहीं करें, एक क्वालिफाइड होम्योपैथी फिजिशियन से राय लेके इस चीज़ का ट्रीटमेंट स्टार्ट करें, 100% आपको फायदा होगा। दोस्तों किसी तरीके की कोई या कोई क्वेश्चन हो आपका तो हमारे वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं या दिए हुए व्हाट्सएप नंबर से भी आप पता कर सकते हैं। अगर आप हमारे से कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो हमारा कंसल्टेशन टोटल ही पेड रहेगा। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, जियो जिंदगी के रंग होम्योपैथी का संग। धन्यवाद दोस्तों।